हेलो हेलो हेलो। मैं हूँ नीलोफर और आप सबका वेलकम है नीलो की हॉबीज़ में। तो आज हम बनाने वाले हैं पोटैटो टोर्नेडो। तो इसके इतने सारे नाम है ना, तो मुझे एक्चुअली सच में पता नहीं है कि इसका ओरिजिनल नाम क्या है। कोई इसे पोटैटो ट्विस्टर कहता है, कोई टोर्नेडो कहता है। तो अगर आपको इसका ओरिजिनल वाला नाम पता हो ना, तो कमेंट करके बता दो। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पोटैटो को अच्छे से वॉश करेंगे और इसे सूखे कपड़े से पोंछ लेंगे। और हमें इसका छिलका नहीं निकालना है और हम इसके पतले पतले स्लाइसेस कट कर लेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे स्लाइसर भी यूज़ कर सकते हो, और जो स्टिक आती है उसमें हम इसे एक एक करके लगा देंगे। जब हम लगाएंगे ना, तो उसके बीच में थोड़ी सी गैप चाहिए। ऐसा नहीं कि हमारे पूरे चिपके हुए टोर्नेडो चाहिए। और ये जो पहला वाला जो था वो मैंने हाथ पे कट किया था, तो वो सारा हो गया। अभी हम बनाएंगे इसका बैटर। इसके लिए मैंने लिया है 1 कटोरी कॉर्नफ्लोर का आटा और आधी कटोरी मैदा। इसमें मैंने डाला है लाल मिर्च पाउडर 1.5 चम्मच। आप जितना तीखा खा सको उस हिसाब से ऊपर नीचे आपका जो मेजरमेंट है आप कर सकते हो। तो यहाँ पे 1 चम्मच मैंने डाला है धनिया पाउडर और थोड़ी सी हल्दी पाउडर, और इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक टेस्ट के हिसाब से। तो और जो फूड कलर आता है, रेड वाला फूड कलर, ये भी हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो झटपट सी बनने वाली रेसिपी है, बच्चों की बहुत ज़्यादा फेवरेट है। काफ़ी सारे हम रील्स वगैरह शॉर्ट्स में देखते हैं कि इसके वीडियोस आते हैं। तो ये जो होता है, जो हम देखते हैं वीडियो में, तो उनके पास में एक मशीन होती है वो पोटैटो के स्लाइसेस बनाने की। तो हमारे पास में वो मशीन नहीं है, तो फिर भी कोई बात नहीं है। जब इस तरह से हम इसके स्लाइस बना के वो स्टिक में डाल देते हैं, तो सेम उसी तरह से होता है। क्यों, तो जब ये बैटर उस पर आ जाता है तो वो काफ़ी हद तक सेम ही नज़र आता है। तो यहाँ पे ये जो घोल हमने बनाया है, तो ये ज़्यादा पतला नहीं चाहिए। जो हमारा घोल है, तो थोड़ा सा जो हमारा पोटैटो है उस पर भी ये घोल कवर होना चाहिए। तो हमने घोल बना के रख दिया और पोटैटो को यहाँ पे मैंने पानी में रखा है। एक बात कहना चाहूँगी कि ये जो पानी में रखा हुआ पोटैटो होता है ना, तो इसका क्या होता है, पानी पोटैटो में जो हमने स्लाइसेस किए होते हैं, तो इसमें पानी चला जाता है। और जब हम बैटर लगाने जाओ तो ये पानी वो बैटर में हमारे ऐड हो जाता है, और इससे हमारा बैटर पतला होना स्टार्ट होता है। तो जब भी आप बैटर के घोल में ये पोटैटो डिप करना चाहो, या तो इस तरह से हम इस पे ये सारा जो घोल है ये इस पे लगा के ले लेंगे। तो इस तरह से करना चाहो तो कुछ टाइम के लिए वो पोटैटो पानी में से निकाल के उसका पानी, एक्स्ट्रा जो पानी है वो जाने देना चाहिए। और अब हम इसे एक कढ़ाई में तेल लेके लो फ्लेम पे हम इसे फ्राई करेंगे। तो इसकी टेस्ट की अगर बात करो तो बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है। मीन्स वो शेप में दिखने में ही ऐसा होता है कि वो देखकर ही बच्चों का जी ललचाए। तो यहाँ पे हमने इसे लो फ्लेम पे फ्राई किया है। इस पे हम चाट मसाला और जो अमचूर पाउडर है वो मिक्स करके इस पे डाल देंगे, और थोड़ी सी मेयोनीज़ भी इस पे डालेंगे। ये घर की बनी हुई मेयोनीज़ है। तो इसकी भी रेसिपी मैं जल्द ही लेकर आऊँगी। अगर आपके स्टिक वो कढ़ाई में बैठने के लिए प्रॉब्लम है, तो आप छोटी छोटी साइज़ में भी ये बना सकते हो, जैसा कि मैंने बनाए हैं। तो अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बने रहिए मेरे चैनल पर ऐसे ही वीडियोज़ देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।